स्वागत है आपका हमारे एक और नए वीडियो में। और आज की वीडियो हमारी होने वाली है महिंद्रा TUV पे। और इस गाड़ी को हम पूरा डेंट पेंट करने वाले हैं। इसके बम्पर वगैरह चेंज होंगे और एक हेडलाइट चेंज होगी, जो कि अभी वीडियो में आप देखेंगे काफ़ी ख़राब हो गई है। ये गाड़ी एक्सीडेंटल गाड़ी है। इसका बोनट और दूसरी साइड का क्वार्टर पैनल लड़ा हुआ है, जैसा कि आप वीडियो में देखेंगे। और इसके बम्पर वगैरह ख़राब हो गए हैं, तो उसकी वजह से हम इस बम्पर को चेंज करेंगे, आगे पीछे बम्पर। और पूरी गाड़ी में डेंट छोटे बड़े मिला के बहुत सारे डेंट हैं। बोनट तो काफ़ी मेजर है। बोनट देखने तो ऐसा लग रहा है कि शेर ने पंजा मारा है, पता नहीं क्या हुआ होगा उसके साथ। तो ये क्वार्टर पैनल की हालत है, जैसा कि आप देख सकते हैं। क्वार्टर पैनल भी लड़ा हुआ है और ये चादर फट गई है, तो इसको हम वेल्डिंग करेंगे। और बोनट पे भी हम वेल्डिंग करके उसको ठीक करेंगे। बोनट चेंज नहीं होगा, बोनट रिपेयर होगा। और ये साइड डेंटिंग हो गई है, और डेंटिंग करके बारिश का मौसम है तो रस्टिंग लग गई है, उसको भी हम सैंडिंग करके सही कर देंगे। ये वाली हेडलाइट हम चेंज करेंगे, जो कि पूरी तरीके से ख़राब हो गई है। सो गाइस, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि 2 TUV थी, तो सेम टाइम पे 2 TUV थी हमारे पास। और ये वाली ज़्यादा मेजर थी। वाली TUV की हमने वीडियो नहीं बनाई क्योंकि वो मेजर नहीं थी, तो इसकी वीडियो बनाई है। और इधर वाल हमने काफ़ी TUV बनाई हैं, 4-5 बना दी हैं TUV। और जैसा कि महिंद्रा की बड़े सेगमेंट की कार ज़्यादातर डायमंड वाइट ही होती है, तो ये भी डायमंड वाइट है। और इसको भी हम पूरा डेंट पेंट करेंगे, जैसा कि हमने पहले भी बताया था। इसका बम्पर वगैरह चेंज होगा, और भी डेंटिंग का काम शुरू है, और लाइट वगैरह चेंज होगी। तो वीडियो एंजॉय करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, और बेल आइकन प्रेस करें ताकि जब भी हमको वीडियो अपलोड करें तो आप तक नोटिफिकेशन आ जाए। तो वीडियो एंजॉय करें। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, डिग्गी के नीचे अंदर साइड में भी जंग लग गया है, रस्टिंग हो गई है। सिर्फ रस्टिंग हुई है, गला नहीं है। उसको भी हम ग्राइंडर लगा के पेंट कर देंगे तो वो ठीक हो जाएगा।
हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन प्रेस कर देगा ताकि जब भी हमको वीडियो अपलोड करें तो आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। इंस्टाग्राम की लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, तो इंस्टाग्राम पे फॉलो ज़रूर करें। तो चलिए आपको गाड़ी दिखाते हैं, गाड़ी बन के कैसे तैयार हुई है। कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हमारा काम आपको कैसा लगा है। चलिए देखते हैं।